मेरे होके मैं हाँ सारे अच्छा। मैं लैंड भी करा रहा हूँ। अच्छा अच्छा। अब मैं जाऊं नीचे, बोट अंकल खड़े हों और नेड मुझे मिल जाए यहाँ पे तो बोट अंकल क्या का तो ही पता नहीं, बात। और अंकल बहुत ही होंगे। बत नजर नहीं आ रहा। लैग हुई है हल्की सी वैसे। आई है बंदा ग्लिच कर रहा है। ना मेरा बच्चा पीछे से आया है वो। ओके एक आया था पीछे। हाँ कम था गया। बस खत्म हो गया यही काम था। इधर बंदा सामने नीचे इस घर Enemies में ahead! इस घर में घुसा है। ये नीचे वो ऊपर जा रहा है, पहाड़ी पे जा रहा है। यार मैं कार 98 उसको 2 शॉट दे दिए और आपने उसको मतलब एक ग्लिच है शायद कि वो मार नहीं रहा। मर गया यार मर गया। इतनी देर बाद मरे वो क्या मतलब। आयरन मैन था। कार 98 का 2 कार 98 के शॉट लगे हैं उसको, दो फिर भी साला नहीं मारा। कार 98 किसको चाहिए? अगर दे दें तो सवाब का काम है। नहीं नहीं खुरम भाई यूज करें, खुरम भाई यूज करें, मैं यूज करूँ एक ही बात है। खुरम भाई तो जंप करते हुए बंदे को भी ऐसा हेडशॉट देते हैं ना यार। सर जी फर्क वाकई है। मैं वो जंप लगाते बंदे को हेडशॉट नहीं दे सकता ना, आप दे सकते हो। यार ये आपको अपग्रेड करने की पड़ी हुई है। हम जैसे गरीबों को देखें जिनको मिलती ही नहीं है, हमारे लिए तो आप जनती आदमी है। नहीं नहीं मेरे पास M4 नहीं है यार, कसम मेरे से। पास है यार। मैं जब किसी के पास देखता हूँ मुझे रोना आता है, मुझे वो सारे पैसे याद आते हैं जो मैंने इस पे लगाए हैं। मतलब क्रेट सर किसी ओपन के करो फिर। पास ग्रेनेड है? मेरे पास नहीं, ग्रेनेड है, मेरे पास ग्रेनेड है। मैं फिर बोट को ढूंढूंगा ना ग्रेनेड लेके। ये मेरे पास ग्रेनेड है माजिद भाई, मेरे पास आएंगे। किधर है आप? मैं माजिद भाई आ रहा हूँ कितने आपके हो, पास। कितने गवाची हो? ओए 6x आपके पास 6x 6x पड़ी हुई मेरे थी पास यार। भी है, चाहिए किसी को? ये कार 98 पे मेरे लेंगे मेरे से। पहले दे दे, अच्छा, मुझे दे दे, मेरा दे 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 दे। ग्रेनेड। थैंक यू। ये ग्रेनेड ले लें तो मैं भाई। ये आपको 6x दे रहा ये हूँ, ले ये लें। 6x। 6x मेरे पास है वैसे ऑलरेडी, लेकिन चलें फिर भी अब कितना दिल कर रहा था मैं दूसरी भी ले लेता। अभी कोई बोट मैं साहब आ देता हूँ जाए तो आपको, मैं बात देता बन हूँ। जाए।
मैं देता हूँ आपको खुरम भाई, मैं आ रहा हूँ आपके पास ही। बस अब बकवास बंद कर दो। खुरम भाई जरा जंप लगाए, नीचे आए, आपको 6 एक्सेस हूँ मैं। ये पढ़िए। I got supplies. मेरे को एक अदर लेजर लाइट देंगे आप अगर मिले तो मिशन। लेजर वाला मिशन होगा आपका, हाँ जी। मिलेगी हेलमेट चलो वेस्ट, भाई। M416 चाहिए हेलमेट किसी वेस्ट को? मेरे पास लेवल 1 की हेलमेट वेस्ट है, बल्कि वेस्ट लेवल 3 की मिल गई है मुझे। हेलमेट चाहिए होगा। लेदर लेदर है। ये रेड जोन भी गंदी है कसम से। मैं एक लड़की की स्ट्रीम देख रहा था ना, तो वो कैसे ही बोलता है ना, मतलब रेड जोन में होता है ना, बोलता है कि ओनली बिचेस। नहीं, आपने तो चलो ये बोला ना हम मरेंगे, उसने पता क्या बोला? ओनली बिचेस डाई इन रेड जोन। हाथ में ही मार गया। और सोचो इसकी स्ट्रीम कितने बोट बंदे आ देख रहे रहा होंगे। है। पर ये सॉरी बोट माजिद भाई, नहीं है, मेरे ये पास बोट कार नहीं है, 98 है। कार ये 98 है, बोट दूर से नहीं है जी, लगेगी वो। क्योंकि इसकी मैं गन हाथ में। सर सर नहीं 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 नहीं। माजिद भाई पास हैं उसके, 2-4 चुमियल हैं उसकी। सर ये बोट ना हुआ तो इसने मुझे तो पूरा ले लेना है। ये बोट ही है। सर नहीं कब लेगा, बोट? आपको नहीं लेगा। हम अपना तुम्हें क्या कवर दे करना है रहे अब? हैं। बोट बोट। अंदर ग्रेनेड फेंक के बस, ठीक है, खत्म करें उसको। वो नहीं मरा। बैटो बच गया। ओए वो किधर फंस गया? मैं ग्लिच है कोई? जी भाई। ओए स्नाइपर रसल, मतलब खुदा आपको भला करे। ये जो आवाज आती है ना, ये वाली। यार ये मेरे पास कुछ पड़ा था, स्नैपर कंपनसेटर पड़ा है मेरे पास, चाहिए किसी को तो। बुलेट लूप पड़ा है। बुलेट लूप मुझे मिल गया, कंपनसेटर मैंने अभी गिराया वैसे। एक ही नेट था। ये ड्रॉप हमारे सामने आया वैसे। ये ये साइड पे चेक उड़ के होगा जाए करें तो बुलेट। पहुंच 100 सकते पे, हैं। 100 पे। 100 पे उड़ के चलते हैं सीधा उधर ही, सीधा ड्रॉप के ऊपर। आ जाए आ जाए, उड़ारी मारते उड़ारी। 1500 मीटर उड़ना भी तो है ना। आए हम आपको उड़ाते हैं। कौन सी 100 डी? किधर गया? हाँ बस ठीक है। ये Form up on me. Form up on me. कौन जाएंगे? बल्कि आगे ही निकल जाएंगे। पहुंच तो जाएंगे, उतरेंगे कैसे? ग्रोजा वो बंदा उठाया जिसने, क्या बोलते हैं, एकेएम उठाई हुई है। ओ मैं तो उधर ही ग्लिच में फंसा हुआ हूँ। आ जाए आ जाए। मैं नेट ढूंढ लूं। अभी आ जाए, अभी कुछ नहीं बचा, लेकिन आप आ जाए फिर। नहीं मैं ग्लिच में फंसा हुआ था उधर ही, मैं देख रहा हूँ आगे मूव नहीं कर रहा हूँ। मैं गाड़ी देखता हूँ उधर रोड पे। बग्गी नजर आई है, गाड़ी तो नहीं नजर आई है, बता। गाड़ी है गाड़ी मिली, इसी साइड। गाड़ी मिली मुझे, गाड़ी मिली मुझे।
हाँ आ गया मैं गाड़ी लेके आपके पास आ रहा हूँ। मुझे VSS चाहिए अगर मिल जाएगी। I got supplies. मेरी गाड़ी आ गई थी। लूट हो गई हो तो आएंगे। नहीं चाहिए नहीं चाहिए, VSS चाहिए बस अगर है नहीं नहीं अभी तो नहीं चाहिए। तो सामने एक और ड्रॉप है, एक और ड्रॉप है बिल्कुल सामने हमारे, बिल्कुल जल्दी है जल्दी है जल्दी है, ड्रॉप फेंक दी उसने, पहुंच गाड़ी में आएंगे जल्दी से। बंदा आ गया बंदा आ गया, बंदा मैं गाड़ी के नीचे दूंगा, कोई नहीं मारेगा इसको। हाय क्या क्या बात है? नहीं भाजी तुझी चलो यार, बिल्कुल पत्थर के नाल जुड़ गए थे आके, वरना मैं तो गड्डी थले देखता सी उन्होंने। सर थोड़ा राइट हो ना, अगर ड्रॉप पे जाना है थोड़ा और राइट हो। हामिद भाई थोड़ा राइट हो। राइट या लेफ्ट? राइट सर राइट, ड्रॉप नजर आ रहा है थोड़ा आपको और किधर? राइट हो वो। सर राइट हो ना, मैं दसना। तो पता चले राइट राइट कर दी नहीं मैं आपने लेफ्ट। लेफ्ट। यार लेफ्ट आप मुझे राइट, चलो देखो वाह मजे भाई, मैं बिल्कुल सही जा रहा था यकीन माने। नहीं नहीं इसमें ओम है, होगी ओम। ओए मैंने हेलमेट दे ओम दिया करो मैंने यार, लेवल 1 ਦਾ हेलमेट मेरे को यार ਤੁਸੀਂ ਵੀ। ਤੇ ਡਰਾਈਵ ਤੇ ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਨੇ। सर मुझे नेट चाहिए। अगर इस गेम में भी ये ना हुआ ना तो मैंने मिशन करना छोड़ देना है बस। इधर पर बस ठीक है वो। उनके पास स्नाइपर वाले यहाँ से स्नाइप करेंगे, करने उधर कोई बंदा आएगा तो ड्रॉप लेजर करेंगे। लेजर मिली मुझे। लेजर है मुझे मिल गई हुई है। हाँ मतलब कितने। ये डीपी बढ़िया चाहिए किसी को, तो कोई डीपी का फैन है यहाँ पे तो। डीपी का फैन में था, लेकिन आज मैंने उठाई हुई है दूसरी पीपी। पीपी उठाई हुई है मैंने आज। पीपी पीपी की कुछ थोड़ी सी बुलेट देना मुझे, 20-30 है तो। लेना सर, किधर है आप? मैं छत पे। बस मैं आ गया। फुल छत पे कैसे आ जाएगा? मैं आ रहा हूँ नीचे आ रहा हूँ। कितनी चाहिए? 20-30 दे दे बस, एंड बहुत हो गई। जी बिल्कुल जाऊंगा जनाब, क्यों नहीं मेरे जी, को क्यों नहीं? हेलमेट लेवल 2 का मुझे अभी मिला है, मुझे लेवल 3 का चाहिए चाहिए भाई। आया किधर ड्रॉप, ये देखो जहाज तो वो जा रहा मुझे नजर आया, लेकिन ड्रॉप किधर है ये भी तक नहीं पता। या तो ड्रॉप फेंक गया इधर पीछे की तरफ। नहीं सर कुछ। तू किधर खा लिया जा, किधर आ गया? मैं ड्रॉप नजर आ गया, ठीक है। 355 पे गाड़ी लेके निकलेंगे जी, गाड़ी लेके आएंगे जी, गाड़ी लेके गाड़ी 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 गाड़ी। मैं पहुंच गया गाड़ी के पास। सर नेड 355 पे ड्रॉप है। बच गए वो सामने बिल्कुल सामने बिल्कुल।
बंदे हो फ्यूल कैन है मेरे पास, फ्यूल है मेरे पास, फ्यूल है मेरे पास, जाने दें आप। अभी लूट नहीं है, फिर जब मिलेगा फिर लूट। 15 बंदे बाकी ने सर, होनी है, ले क्यों नहीं होनी। गाड़ी खड़ी है, गाड़ी खड़ी है, गाड़ी गाड़ी खड़ी खड़ी है, है। लूटेड है, लूटेड, लूटेड है, निकले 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 ये। स्पॉन स्पॉन नहीं है, लूटेड है। तो सर मैं कल अज बैठे हुआ था, मैं तो बाद उतरिया कि शायद तुम मूवी नहीं कर रहे। यहाँ पे यहीं पे रुक जाइए, यहीं पे यहाँ पे रुक सकते हैं कि पहाड़ी के पीछे। यहाँ यहाँ पे से नजर बग्गी नहीं आ खड़ी रहा। है और होनी नहीं चाहिए ये, Marked a इन location. घरों में। मेरा ख्याल है हमें उधर सनाया में जाना चाहिए, सनाया की बिल्डिंग पे। माजिद भाई ग्रेनेड चाहिए आपको? जी जी जी, ऊपर बंदा, I ऊपर got बंदा, supplies. ऊपर बंदा। क्या सर, मेरी जानियां देखो तो फिर लानियां देखो। तो साला मुझे डैमेज कितना देंगे देखो। यप 6। ये डायरेक्ट किल नहीं हुआ बंदा, ये तो किल हुआ डायरेक्ट। दे दे मुझे यार। देखिएगा देखिएगा, पीछे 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 पड़ी वाली साइड पे, Enemies पड़ी वाली साइड ahead. पे। सिक्सेस कहाँ पे जी? हाँ मार दिया उसको। सिक्सेस किधर पड़ा भाई? Okay. मुझसे ले ले, मुझसे आमिर भाई। ओके सर, ओके होगा, थैंक यू। लो जी, वीएचएस भी मिल गई I है। got supplies. चलो चलो चलो, चलते चलते। Enemies ahead. बग्गी लगी आई। है। Excellent work. सुनो भैया, कि मजाक किया था तुमने? मैं उठा लेता हूँ। कहाँ पे है? मेरे को एनर्जी ड्रिंक देंगे मुझे एक दो। सर मुझसे आए 5-6 लें, 5-6 लें। किधर है आप? Enemies ahead. Enemies ahead. Enemies ahead. सर फुल डैमेज है, वो फुल डैमेज है। सब गए या मैं गया? ये है लेटा हुआ। हो गया, किल हो गया, किल हो गया। हाँ मार दिया उसको। माजिद भाई, जी जी, नहीं नहीं, कोई नहीं, कोई माजिद नहीं, कोई भाई नहीं। यार बड़ा, वो बिल्कुल उस सामने चले गए थे उसके यार।
नहीं मैंने जैसे बंदा देख लिया था लेकिन हम दीवार के पीछे था इमरान वो, भाई दीवार के नॉक पीछे। हुए ना, इसीलिए मैं पीछे चला गया उसके। तो दो बंदे थे ना। I'm really sorry. चले बहुत अच्छी। ओ सर जी रहन दो होने। ये तो वो काम हो गया ना, मैं तो बेसाख्ता खुद ब खुद हंस। सर जी मैं तो बेसाख्ता खुद ब खुद हंस देता हूँ, इस बेदर्दी से मारा उस बहन चोद ने। I'm really sorry. चार बंदे रह गए। हामिद भाई मैं नेट घर मीटिंग पूरी खेल लूँ करें आपके अपनी। डब्बे से। सर बहुत कुछ है मेरे डब्बे से लें। Cover कितने me! 15-20 काफी है बूस्ट। नहीं इतने बूस्ट आपने रखे हुए थे यार, मतलब कुछ तो बंदा खुदा के खौफ करता है। क्या वो भी हुआ, बूस्ट किधर जा वगैरह रहे मेरे हैं? डब्बे में से ले ले। मैं छत पे खड़ा हूँ, छत पे खड़ा। तो जी मैं आपकी छत पे ही आ गया हूँ। मैं थोड़ी छत पे आ गया, इस छत में अनएक्सपेक्टेड होता है, वैसे भी कवर अचानक होता था। इस साइड तो कोई फायर नहीं लगता। तो यार मेरी गेम ग्लिच कर रही थी, मुझे समझ नहीं आ रहा, आवाज भी आ रही थी आप शायद। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। गाड़ी में निकल गाड़ी की लो। जरूरत नहीं, सामने पहाड़ी पे जाते हैं, छोड़ दें, गाड़ी पे जाने की जरूरत नहीं है। वैसे भी जोन छोटा ही है, छोटा। ये मेंशन है सामने, उधर बंदे होंगे। मेरे पास सामान सारा लेवल 3 का हो गया है, लेकिन ये है कि वेस्ट डैमेज है मेरी। गेम लैग हो रही है। इकट्ठे रहेंगे भाई, आप अलग अलग हो गए हैं दोनों। गाड़ी आई, गाड़ी आई, गाड़ी आई। पीछे कोई नहीं उतरा। वही वाइट गाड़ी आगे गई है, वो आगे चले गए। बहुत आगे गए हैं उधर। Enemies ahead! Enemies ahead! साइड पे किधर Marked गए a हैं? location. ये ड्रॉप ही वाह जी वाह, ड्रॉप आ गया, मतलब गोद में दिया है ड्रॉप। और आम मिल गई। वाह जी वाह, टुकड़ी छोड़ देते नहीं पे कोई। इधर ही लेट जाएंगे, लेट जाएंगे, इधर ही आएंगे वो लोग। लेट जी, सांप बन जाए, सांप सांप। हम बन जैसा। मैं बिल्कुल ड्रॉप के पास हूँ, पत्थर के पीछे हूँ। स्नाइक। ये घास वैसे आपको पता है कि ये 100-150 मीटर के बाद घास काम नहीं करता। शाबाश हजरान भी, आप भी इधर ही आ गए, मैं भी इधर ही पीछे से आ गए। भाई बच के बच के बच के बच के, ओह शिट। मैं आया। आप रिवाइव देंगे, इसको स्मोक करेंगे, स्मोक करके रिवाइव देंगे। स्मोक किया, स्मोक कहीं दूर और मैं भाई उधर दे वो पहाड़ी पे देख लिया मैंने। ऊपर खड़ा वो।
मुझे मारा है, उसने मुझे देखा हुआ है, मुझे मारा है। यार भाई उधर ही जा रहा हूँ, कवर में तो जाऊँ, उसने मुझे देखा हुआ है, साले ने। ये सारा रुक के वो इधर मारने लगा था मुझे, मैंने बोला चल पी। समुद्र निकल। अच्छा, इधर वाले को तो मार ना कर दे मार। है और लेटा वो बंदा लेटा नजर आया मुझे, दो सोने बंदे हैं। सोने ये पड़ी VSS की पड़ी, उसको ट्रक के पीछे जा रहा है, उसको रिवाइव देने के लिए बंदा। ये दूसरा भी नॉक। गेम Enemies ahead. दोनों नॉक हो गए। कॉपी देख ये इधर Marked a दोनों location. नॉक हो एक है क्या तुक देचा गए। ये किसके पीछे ही है, किसके पीछे है? Marked a देखो, दो location. बंदे थे और दोनों नॉक हुए हैं, मतलब तीसरा बंदा भी इनके साथ ही है। वो इनको मना कर रहा होगा, नहीं नहीं मेरे को नहीं, मेरे को नहीं। ये वही गाड़ी वाले हैं। पता नहीं हाँ पड़ी उसको VSS का, लेकिन वो नॉक है पीछे ही, अभी 10 के पीछे है वो। क्या जिधर मैंने मार किया था उधर ही। ये Marked इधर a एग्जैक्टली location. इधर है, वो पीछे की तरफ ये बंदा आया। अबे बड़े ये लो बाजी हुआ। ये चीज। वैसे इसकी एक लगी थी इसकी। ले जी चिकन डिनर हो अभी चिकन की मत। माजिद भाई आपके फोन का बदला ले लिया मैं। एटैक्स M24 लेके घूम रहा था ये शोर। दो के पास M24 थी।